अरे ऊपर बाथरूम में कौन गया? अभी मत जाओ, अभी मैं इसको बना रहा हूँ। अरे तुम कब से बना रहे हो? अभी तक नहीं बना चुके? अब मैं नहीं रुक सकता। अरे मैं पाइप निकाल दिया। अरे मैं अब इंतजार नहीं कर सकता। चलो इस पाइप को लगा देता हूँ, मान नहीं रही है तो क्या। चलो पूरा पाइप लगा के कंप्लीट हो गया। अब चलो इस कपड़े को पहन लेता हूँ। अरे वो देखो कपड़ा पहन रहा है, कितना अच्छा कपड़ा पहन रहा है वो। अरे तुम मेरे क्या कर रही हो? तुम जाओ उधर खेलो। अरे देखो ये सब घर अच्छा लग रहा है।